जनों आपका हमारे चैनल दैविक मंत्र पर हार्दिक स्वागत है प्यारे भक्तों। अगर आपके जीवन में बारी बारी से आर्थिक तंगी आ रही है कड़ी मेहनत करने के बाद भी फल की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो भक्त जनों यह कोई संयोग नहीं बल्कि भगवान शिव की ओर से संकेत है क्योंकि अब समय आ गया है भगवान शिव के दिव्य मंत्र का श्रवण करने का जो मंत्र नहीं बल्कि भगवान शिव द्वारा आपके लिए जीवन को बदलने का संकेत है इसलिए आज हम आपके लिए एक ऐसा दुर्लभ दिव्य मंत्र लेकर आए हैं जो न सिर्फ आपकी आर्थिक स्थिति को सुधार करने में मदद करेगा बल्कि आपके जीवन में अथाह समृद्धि और स्थायी वैभव को आकर्षित कर अपार धन प्राप्त करने का द्वार भी खोलेगा क्योंकि कुछ दिन पहले ही एक भक्त ने लिखा कि मेरे ऊपर लाखों रुपए का कर्ज था जो मेरे सामर्थ्य से कहीं ज्यादा था मेरा काम भी ठप हो चुका था और मैं अंदर ही अंदर काफी टूट चुका था फिर एक दिन मैंने आपके चैनल का वीडियो देखा और उसे नियमित सुनना शुरू किया तो आप यकीन नहीं मानोगे कि एक अदृश्य शक्ति ने मेरी जिंदगी को बदल दिया और मेरे सारे रुके कार्य फिर से बनने लगे कर्ज उतरने लगा उधारी का पैसा भी आने लगा और नए नए कार्य करने के अवसर भी प्राप्त होने लगे तो प्यारे भक्तों वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक और हमारे चैनल दैविक मंत्र को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले साथ ही कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिखकर अपनी उपस्थिति अवश्य दिखाएं, तो आइए भक्त जनों मंत्र इस प्रकार है ओ। सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि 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 शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवा शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओवात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ओ सर्वात्मनि शिवाय नमः र्वात्मनि शिवाय नमः सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः ॐ ओवात्मनि शिवाय नमः ॐ सर्वात्मनि शिवाय नमः